भारत के असम राज्य में एक छोटा सा गांव है, जाटिंगा। लेकिन यह गांव एक बेहद अजीब रहस्य के लिए दुनिया भर में जाना जाता है। हर साल सितंबर से नवंबर के बीच, खासकर अंधेरी और धुंध वाली रातों में, यहाँ पक्षियों के साथ कुछ अजीब होता है। कई पक्षी अचानक आसमान से नीचे गिरने लगते हैं, जैसे उन्हें किसी अदृश्य ताकत ने अपनी ओर खींच लिया हो। कुछ लोग इसे पक्षियों की आत्महत्या कहते हैं, लेकिन वैज्ञानिकों के अनुसार तेज रोशनी, घना कोहरा और पहाड़ियों की दिशा के कारण पक्षी भ्रमित हो जाते हैं और जमीन की ओर आ जाते हैं। फिर भी सवाल आज भी बना हुआ है, आखिर ऐसा रहस्य सिर्फ जाटिंगा में ही क्यों होता है? क्या यह सिर्फ प्रकृति का खेल है, या अभी भी कोई अनजाना राज छुपा हुआ है?